अभिवादन स्वीकार करें, मैं उदय पठानिया। अक्सर एक पुलों की बात जब आती है तो ये कहते हैं कि जो पुल हैं वो सभ्यता को भी जोड़ते हैं, सभ्यता जो होती है उसमें विकास भी लाते हैं, विनाश भी लाते हैं। और एक बात ये भी आती है कि अक्सर ये भी कहा जाता है कि दिलों को जोड़ने वाला पुल चाहिए। और आज हम आपको एक ऐसा पुल दिखा रहे हैं जिसका एक सिरा जो है वो उस जिले से जुड़ता है जहां से सत्ता के साथ दिल के तार जुड़ते हैं, यानी कांगड़ा। और दूसरा जिला आ जाता है हमीरपुर जिला, जहां से इस वक्त मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू हैं। और इस पुल के हालात इतने बदतर हैं कि व्यवस्था तो छोड़िए, आम आदमी की आहें भी शरेआम निकलती हुई इसी पुल पर नजर आती है। और मैं बात कर रहा हूँ कांगड़ा और हमीरपुर को जोड़ने वाले उस ब्यास के पुल का जो हमीरपुर और कांगड़ा जिलों को साथ में जोड़ता है। अब जरा थोड़े से ये विजुअल देखिए कि आप एक बड़ी आराम से गुजरने वाली सड़क से गुजरते हुए चले होते हैं, बहुत बड़ी गाड़ी चली होती है, लेकिन जब कांगड़ा से आपने हमीरपुर में एंटर करना है या हमीरपुर से कांगड़ा में एंटर करना है तो इस पुल का जो शुरुआती दौर है वहाँ पर बहुत ज़बरदस्त जंप बन गए हैं। और इन जंप से जैसे ही गाड़ी को झटका लगता है तो सामान्य भाषा में बात करूं तो जुबान से एक ही बात निकलती है, एक लफ्ज़ निकलता है, बेड़ा गर्क। यानी इतनी जोर से झटका लगता है, लेकिन इस झटके का हमारी व्यवस्था पर कोई असर नहीं होता है। अगर कांगड़ा की बात करूं तो यहाँ पर भी पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट की जो आला अफसरशाही है वो बैठी हुई है और हमीरपुर में भी बैठी हुई है। और जो पुल मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू के विधानसभा क्षेत्र नौरौन से कांगड़ा को जोड़ता है, वहाँ पर जो पहला लफ्ज़ निकलता है उसका मैंने आपको पहले ही जिक्र कर दिया। अब इस पुल पर और बड़ी आश्चर्यजनक चीज़ें हैं। आपने अक्सर सुना होगा कि पुल कहाँ पे बनता है, जहाँ पर नदी हो, नाला हो, उसके ऊपर पुल बनता है। और यहाँ पर तो ये पुल ऐसा है जिसके नीचे से ब्यास बहती है और ठीक उसके ऊपर से एक और नदी बहती है, यानी पुल के ऊपर एक और नदी बहती है। और सबसे बड़ी बात तो ये आ जाती है कि इस पुल के आसपास इतनी ज़्यादा मिट्टी जमा है, इतने ज़्यादा खड्डे हैं कि मिट्टी की वजह से जो आउटलेट होते हैं पानी के, वो तमाम आउटलेट बंद हो चुके हैं। यानी पानी पुल के ऊपर ठहरा रहता है, वो पानी नीचे नहीं गिरता है। जाके गिरती है तो हमारी व्यवस्था की सोच। अब वही बात आ गई कि जब इन सड़कों पर इन दो दिलों को जोड़ने वाले, यानी जो दिल है वो कांगड़ा है सियासत का, लेकिन धड़कन जो हमीरपुर में है। अब मेरा अफसरों के साथ एक सवाल रहेगा कि क्या आप लोगों को शर्म नहीं आती कि आपकी वजह से एक छोटे से पैच वर्क होना है उस पुल पे, वो नहीं आपसे हो रहा है। आपको ठीक नीचे नज़र आ रहा होगा कि एक नया पुल बन रहा है जो कि 4 लेन को जोड़ेगा। और जिस पुल ने सालों से कांगड़ा और हमीरपुर को जोड़ के रखा, अब हमारी व्यवस्था उसी पुल को तोड़ने पे उतारू है। इसी पुल पर ऐसे जो आपको जो जंप नज़र आ रहा होगा, यहाँ पे गाड़ियाँ आपको एक तरह से कहें कि जंप लेती हुई नज़र आ रही होंगी। यहाँ पर 2 व्हीलर से गिरकर कुछ एक डेथ भी हो चुकी है। अब बताइए, भूतहा पुल नहीं है तो क्या है? क्योंकि जब हमारे अफसरों को ही परवाह नहीं है, अब इन हालात में एक सवाल उठता है कि मुख्यमंत्री के इलाके की इन लोगों को परवाह नहीं है, तो जहां पर विधायक बैठे हुए हैं, चाहे विपक्ष के हैं चाहे सत्ता पक्ष के हैं, वहां के अफसर कितने से संवेदनशील होंगे और उनकी जो असंवेदनशील हरकतें हैं उससे जनता के दिल पर क्या बीतती होगी। क्या इन अफसरों ने सोचा कि जो हल्के से जो बीच में खड्डे हैं, हल्के से तो नहीं, अच्छे खासे हैं ये खड्डे, यहाँ पर जब गाड़ी गिरती है और फिर निकलती है तो बेड़ा गर्क ना निकलता होगा उनके दिल से, उनके दिमाग से, उनकी जुबान से, तो क्या निकलता होगा। और इसके लिए शरेआम तौर पर हमारे अफसर जिम्मेदार हैं, उनकी नज़रें जिम्मेदार हैं, क्योंकि वो लोग अंधे हो चुके हैं। सरकार की बदनामी होती है, इन लोगों को कोई नहीं पहचानता। अब तमाम हमीरपुर के और कांगड़ा के जो विधायक हैं उनकी बदनामी हो रही है। और बड़ी बदनामी तो इस बात की भी है कि जिस कांगड़ा ने सियासी दिल के अंदर जो रक्त वाहिनियाँ होती हैं ना, ध्वनि कुछ कहते हैं, कुछ ऐसा कि रक्त वाहिनी जो नसें होती हैं वो भी ब्लॉक करके रख दी। तो अब बात ये आ जाती है कि आप कर क्या रहे हैं, किसके लिए कर रहे हैं। अगर आपको लाखों रुपए का जो बजट है, सालाना करोड़ों रुपए का बजट आपके ऊपर लग रहा है, तो क्या एक मामूली सा बजट आपसे इस पुल पर खर्च नहीं होता? और
एक तरफ नया पुल बन रहा है और जो पुराना पुल है उसको तबाह करके रख दिया गया है। अपनी राय जरूर दीजिएगा, लेकिन सारगर्भित शब्दों में, क्योंकि जो भी चीजें होती हैं उसका असर हम लोगों पर पहले होता है, ना कि सियासत से जुड़े लोगों के ऊपर, ना ही अफसरशाही से जुड़े लोगों के ऊपर, जिन घरों के चिराग बुझ के इसी पुल के ऊपर, इसी पुल पर जो व्यवस्था दम तोड़ गई, क्या वो किसी को नजर आई? राय जरूर दीजिएगा। धन्यवाद। हिमाचल में पहली बार भूषण ज्वेलर्स ला रहा है अक्षय तृतीया स्पेशल ऑफर, जिसमें गोल्ड प्राइस कम दिया जा रहा है, वो भी 14 अप्रैल से 20 अप्रैल तक पूरा हफ्ता। हिमाचल में ऐसा ऑफर आपको कहीं नहीं मिलेगा, चाहे शादियों की शॉपिंग करनी हो, नॉर्मल ज्वेलरी परचेज या इन्वेस्टमेंट के लिए। ये परफेक्ट टाइमिंग है, तो इस वीडियो को शेयर कीजिए और आप भी आइए भूषण ज्वेलर्स, लोअर बाजार, सोलन।